Hello dear students, today we are going to start the first lesson of the subject social science and the name of lesson is My Family. You know what is meant by family? As we all know, in our family we have family members like our mother, our father, our uncle, auntie, grandparents, it means grandfather, grandmother and our cousins. All these people make a family. Okay, so let's get started. On your mark, let's read it. Read and tick. Tick it means this is the tick. The correct answer. Read and tick the correct answer. Rohit lives in a joint family with his grandparents, parents, uncle, aunt and cousins. Riya and Rahul. Oh, nice. Rohit lives in a joint family. Joint family, it means a big family where more people, more family members live together. Okay? See, who are the family members in a Rohit family? His grandparents, his parents, uncle, aunt, cousins, Riya and Rahul. All these people live in a same house. And that's why this family is called a joint family. Okay? Matlab grandparents, parents, Rohit ke grandparents, Rohit ke parents, uncle, auntie, cousin, Riya and Rahul. Ye sare ek hi ghar mein rehte hain. To ek ghar mein jab itne sare log rehte hain, to us family ko kaha jata hai joint family. Okay? Sorry, it's not a Rohit, it's a Rachit. Okay? Then let's read the question. Rachit's father is Riya's father or uncle? Dekhiye, yahan pe diya hai. Rachit, Riya and Rahul. Riya and Rahul are siblings. Siblings yani real brothers and sisters. Okay? But Rachit and Riya both are cousins. Okay? Matlab cousin kaun hote hain? Ki inke father siblings hote hain. Rachit ke father and Riya ke father brothers hain. So Rachit and Riya kya ban gaye? Cousins बन गए, okay? तो रचित के father रिया के कौन बन गए? Uncle, okay? रचित father is रिया's father's uncle, okay? रिया and राहुल are cousins or siblings. See, रिया and राहुल are siblings. It means they are real brother and sister. रिया's father's father is her uncle or grandfather. रिया's father's father. रिया के पापा के पापा रिया के कौन बनेंगे? अंकल बनेंगे या ग्रैंडफादर बनेंगे? ऑफ कोर्स ही वुड बी हर अंकल. ओके, सो रियाज फादर्स फादर इज हर ग्रैंडफादर. रचित मदर इज राहुल आंट और अ सिस्टर. ऑफ कोर्स रचित रचित एंड राहुल बोथ आर कजिन ब्रदर्स. इट मींस रचित मदर इज राहुल आंट. तो आंट पे हम लोग यहाँ पे टेक कर देंगे. Rachit's grandparents are his parents, cousins or parents? See, Rachit's grandparents are his parents, cousins or parents? Rachit ke grandparents, uske parents ke kaun banenge? Of course, they'll become parents. Rahul's father's brother is Riya's father or uncle? See, Rahul's father's brother is Riya's uncle. Okay, now let's read the lesson. Family. When you are born, born yane a birth. Jab aap janam lete ho, you become a part of a group of family. At that time, you become part of group of family, group of people. Kuch logo ka aap ek part ban jate ho. These group of people becomes your family. And जिन लोगों का आप पार्ट बन जाते हो, दैट पीपल, दैट ग्रुप ऑफ पीपल बिकम्स योर फैमिली. दस अ फैमिली इज अ ग्रुप ऑफ पीपल वू आर रिलेटेड टू ईच अदर. ओके, सी व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ अ फैमिली. फैमिली इज अ ग्रुप ऑफ पीपल वू आर रिलेटेड टू ईच अदर. फैमिली ये ऐसे लोगों का ग्रुप है जो एक दूसरे के साथ रिलेटेड होते हैं.
मतलब एक दूसरे के साथ उनका कुछ ना कुछ रिश्ता जरूर होता है. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ फैमिली? कम ऑन रिपीट इट. अ फैमिली इज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु आर रिलेटेड टू ईच अदर. फैमिलीज नर्चर अस. नर्चर अस यानी वो हमें संस्कार देते हैं एंड हेल्प अस बिकम द पीपल वी आर टुडे. फैमिलीज नर्चर अस एंड हेल्प अस बिकम द पीपल वी आर टुडे. आज जो भी हम लोग हैं वो हमें बनने के लिए हमारी फैमिली हमें संस्कार देती है एंड मदद करती है. फैमिली मेंबर्स स्टिक टुगेदर इन अ बोथ गुड एंड बैड टाइम. सी इन एवरी फैमिली सम डेज आर बैड एंड सम डेज आर गुड. इट मीन्स गुड एंड बैड टाइम्स कीप कमिंग फ्रीक्वेंटली बट इन अ गुड टाइम एंड अ बैड टाइम फैमिली मेंबर्स स्टिक टुगेदर. स्टिक टुगेदर इट मीन्स दे स्टे टुगेदर. दे हेल्प टू ईच अदर. ओके तो गुड एंड बैड टाइम में फैमिली मेंबर्स एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं. दे टेक केयर ऑफ वन अनादर. दे टेक केयर ऑफ वन अनादर. वो एक दूसरे की केयर करते हैं. दे सेलिब्रेट ओकेजन. ओकेजन सेलिब्रेट करते हैं. तो ओकेजन इट मीन्स अगर शादी हो या फिर कोई फंक्शन हो या फिर कोई फेस्टिवल हो तो वो सारे ओकेजन वो एक साथ सेलिब्रेट करते हैं. ओके दे सेलिब्रेट ओकेजन एंड स्पेशल डेज लाइक बर्थडे वेडिंग एंड फेस्टिवल्स टुगेदर. देखिए फैमिली मेंबर्स क्या सेलिब्रेट करते हैं? ओकेजन एंड स्पेशल डेज. स्पेशल डेज यानी बर्थडे वेडिंग एंड फेस्टिवल टुगेदर. टुगेदर यानी एक साथ सेलिब्रेट करते हैं. नाउ वी हैव लर्नड अबाउट द फैमिली बट द नेक्स्ट टॉपिक वी आर गोइंग टू स्टडी इज टाइप्स ऑफ फैमिली. तो देखते हैं फैमिली के कौन से टाइप्स होते हैं. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैमिली. वाओ नाइस. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैमिली. Some families are big and have many members. देखिए family के अलग अलग types हैं. कुछ families बड़ी होती हैं and have many members. अब जब families बड़ी हैं, क्यों बड़ी हैं? Because उनमें बहुत सारे members हैं. Some families are small और कुछ families छोटी होती हैं. और जब families small होती हैं, it means they have less member. Okay? People who are related to each other in a family are called relatives. People who are related to each other in a family are called relatives. ऐसे लोग जो एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं family में उन्हें relatives कहा जाता है. See what next? Arjun is going through his family album. See, Arjun जो है वो गोइंग थ्रू हिज फैमिली एल्बम मतलब वो अपने फैमिली एल्बम देख रहा है. लेट अस मीट हिज फैमिली. चलो उसकी फैमिली से मिलते हैं. अर्जुन की फैमिली से मिलते हैं. अर्जुन लिव्स विद हिज पेरेंट्स एंड हिज यंगर सिस्टर. देखिए दिस इज अर्जुन फैमिली एल्बम एंड दिस वन इज अर्जुन. दिस इज अर्जुन मदर. दिस इज अर्जुन फादर एंड दिस इज अर्जुन सिस्टर. देन अर्जुन लिव्स विद हिज पेरेंट्स एंड हिज यंगर सिस्टर. See, in this family, in this picture, only four people are there. Then it means we can realize that Arjun lives with his parents and his younger sister. A small family in which only the parents live with their children is also called a nuclear family. Okay? What is meant by nuclear family? Nuclear family is a small family in which only parents live with their children. मतलब न्यूक्लियर फैमिली ये ऐसी छोटी सी फैमिली होती है कि जहाँ पे पेरेंट्स उनके बच्चों के साथ रहते हैं. पेरेंट्स उनके चिल्ड्रंस के साथ रहते हैं तो ऐसी फैमिलीज को बोला जाता है न्यूक्लियर फैमिली. नाउ लेट्स मूव अहेड. दिस इज रियाज फैमिली. सी दिस इज रियाज फैमिली. रिया इज अर्जुन कजिन बट रिया जो है वो अर्जुन की कजिन है. शी लिव विद हर पेरेंट्स grandparents, uncle and aunt. और रिया जो है वो उसके पेरेंट्स के साथ रहती है. देखिए ये उसके पेरेंट्स हैं, फिर ये उसके ग्रैंड पेरेंट्स हैं एंड ये उसके अंकल एंड आंट हैं. Such a large family is known as joint family.
और जहाँ पे ज्यादा मेंबर्स रहते हैं, ज्यादा फैमिली मेंबर्स रहते हैं, तो ऐसी लार्ज फैमिली को जॉइंट फैमिली बोला जाता है। सच ए लार्ज फैमिली इज नोन एज अ जॉइंट इज नोन एज जॉइंट फैमिली। दिस इज अर्जुन कजिन करण। सी दिस वन इज अनादर पिक्चर। दिस इज अर्जुन कजिन करण। ही लिव्स विद हिज मदर। ओके, अर्जुन अर्जुन का कजिन है ये करण, और करण अपनी मम्मी के साथ रहता है। अ फैमिली इन विच चिल्ड्रन लिव विथ ईदर ऑफ देयर पेरेंट्स इज अ सिंगल पेरेंट फैमिली। अ फैमिली इन विच चिल्ड्रन लिव विथ ईदर ऑफ देयर पेरेंट्स इज अ सिंगल पेरेंट फैमिली। ऐसी फैमिली जहाँ पे बच्चे अपने एक ही पेरेंट के साथ रहते हैं, मतलब या तो बच्चे अपनी मम्मी के साथ रहेंगे या फिर अपने पापा के साथ रहेंगे, पर मम्मी पापा दोनों के साथ नहीं रहेंगे, तो ऐसी फैमिली को बोला जाता है सिंगल पेरेंट फैमिली। फैमिली स्ट्रक्चर हैव चेंज्ड ओवर द इयर्स इन इंडिया। पिछले कुछ सालों में इंडिया में फैमिली का स्ट्रक्चर चेंज हुआ है। अर्लियर मोर मेंबर ऑफ अ जॉइंट फैमिलीज वर सीन। अर्लियर मतलब पहले, मोर मेंबर्स ऑफ जॉइंट फैमिलीज वर सीन। जॉइंट फैमिली में बहुत सारे मेंबर्स दिखाई देते थे। टुडे वी फाइंड मोर एंड मोर न्यूक्लियर फैमिलीज विद वर्किंग पेरेंट्स। पर आजकल क्या है ना, वी फाइंड हमें दिखाई देता है मोर एंड मोर न्यूक्लियर फैमिलीज। न्यूक्लियर फैमिलीज बहुत ज्यादा है विद वर्किंग पेरेंट्स, और उन न्यूक्लियर फैमिलीज में पेरेंट्स वर्किंग है। ओके, तो इस तरीके के कुछ हमने टाइप्स ऑफ फैमिलीज देखे हैं। सी व्हाट वाज आवर फर्स्ट टाइप ऑफ फैमिली। तो देखिए, पहला टाइप जो हमने फैमिली का देखा था दैट वाज न्यूक्लियर फैमिली। ओके, अनदर टाइप वी स्टडीड, वी लर्नड अबाउट फैमिली दैट इज जॉइंट फैमिली। एंड द नेक्स्ट टाइप ऑफ फैमिली वी स्टडीड वाज सिंगल पेरेंट फैमिली। ओके, नाउ लेट अस स्टडी रोल्स इन अ फैमिली। अब हमें ये तो पता चल गया कि हमारी फैमिलीज होती हैं, पर फैमिलीज में काम क्या करना होता है, हमारा रोल क्या होता है फैमिलीज में, ये अब हम लोग स्टडी करेंगे। एवरीवन इन द फैमिली हैज सम रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। सी एवरीवन इन द फैमिली हैज सम रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। फैमिली में हर एक का कुछ रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। मतलब आप लोग ये नहीं कह सकते मैं तो अभी बच्चा हूँ मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी। नो, आप जितने एज के हो उसके अकॉर्डिंग भी आपके लिए कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। तो फैमिली में सबको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड रोल्स प्ले करने होते हैं। एवरी मेंबर नीड्स टू प्ले हिज और हर पार्ट फॉर द फैमिली टू वर्क वेल एंड मीट एवरीवन्स नीड। एवरी मेंबर हर एक जो मेंबर है नीड्स टू प्ले, हर एक मेंबर को करना चाहिए, जरूरी होता है टू प्ले हिज और हर पार्ट फॉर द फैमिली। फैमिली के लिए अपना रोल प्ले करना सबके एवरी मेंबर के लिए जरूरी है। क्या होता है उससे, टू वर्क वेल एंड मीट एवरीवन्स नीड। काम अच्छे से करने के लिए और एक दूसरे की या फिर सबकी जरूरतें पूरी करने के लिए फैमिली में एवरी मेंबर को काम करना जरूरी होता है, या फिर फैमिली में एवरी मेंबर को अपने अपने जो प्ले है, मतलब अपने अपनी जो जिम्मेदारियां हैं, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उन्हें प्ले उन्हें कंप्लीट करना जरूरी होता है। ओके, यहाँ पे वन एक्टिविटी इज गिवन ओवर हियर, सो लेट अस स्टडी दैट एक्टिविटी। क्या है, हु डज द फॉलोइंग वर्क इन योर फैमिली। ओके, नीचे ये कुछ वर्क्स दिए गए हैं एंड सी चेक इट आउट, हु डज दिस वर्क इन योर फैमिली। आपके फैमिली में ये काम कौन करता है, आयरन द क्लॉथ। आयरन द क्लॉथ, कपड़ों को आयरन कौन करता है, प्रेस कौन करता है कपड़ों को। क्लीन द हाउस, हु क्लीन्स द हाउस, हु क्लीन्स द हाउस। कुक फूड फॉर ऑल, कुक फूड फॉर ऑल, सबके लिए खाना कौन बनाता है। टेक्स केयर ऑफ द प्लांट्स, प्लांट्स की टेक प्लांट्स को कौन केयर करता है, मतलब प्लांट्स को वाटरिंग करना या फिर उनको प्रॉपरली प्रॉपरली उनकी देखभाल करना, ये काम कौन करता है फैमिली में। देखिए
अब ये है कि मैं आप ये सोचेंगे कि हम मैं आप मुझे ये बताइए, यू टेल मी फर्स्ट कि इनमें से कौन से काम आप करते हो। देखिए आयरन द क्लॉथ क्लॉथ को कपड़ों को प्रेस करने के लिए आप बहुत छोटे हो, नो नीड टू आयरन द क्लॉथ, बट आप घर तो साफ कर ही सकते हो। यू कैन डस्ट योर रूम, राइट ना। कुक्स फूड फॉर ऑल, सबके लिए खाना भी नहीं आप बना सकते, पर आप प्लांट्स की केयर तो कर सकते हो, यू कैन वाटर द प्लांट। तो जो जो वर्क छोटे हैं या फिर इजी हैं, आप उनको कर सकते हो घर में। सी कंपेयर योर आंसर विद योर पार्टनर्स आंसर्स टू अंडरस्टैंड हाउ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ मेंबर्स डिफर फ्रॉम फैमिली टू फैमिली। अब देखिए ये फोर जो वर्क्स हैं ये तो हमने देख लिए, अब आपको ये भी पता चल गया होगा कि कौन ये काम करता है आपकी फैमिली में। अब यही काम आपके फ्रेंड के फैमिली में कौन करता है ये देखिए और कंपेयर कीजिए, और इससे आपको समझ में आएगा कि फैमिलीज में, अलग अलग फैमिलीज में ये काम करने वाले पीपल मतलब फैमिली मेंबर्स भी अलग अलग होते हैं। सी पेरेंट्स हु आर एंगेज्ड इन अ जॉब और गो आउट टू वर्क बिसाइड्स देयर ड्यूटीज एज अ पेरेंट्स आर कॉल्ड वर्किंग पेरेंट्स। Who are the working parents? तो ऐसे parents who are engaged in a job, मतलब जो अपने job में busy हैं, या फिर go out to work, या फिर जो काम के लिए बाहर जाते हैं, besides their duties as a parents, उनकी as a parents जो उनकी duty है उसको छोड़ के दूसरा काम करने के लिए भी वो बाहर जाते हैं, तो ऐसे parents को कहा जाता है working parents। Taking care of home and children is work too. देखिए taking care of home, घर की देखभाल करना and बच्चों की देखभाल करना ये भी एक काम है। A person who manages the home and takes care of the family is called homemaker. A person who manages the home, ऐसा person जो home को manage करता है and takes care of the family and जो family की care करता है is called homemaker. मतलब जो इंसान जो फैमिली मेंबर सिर्फ घर में ही रहता है, घर की क्लीनिंग, घर के सारे काम करता है, घर के सारे फैमिली मेंबर्स की केयर करता है, तो उस पर्सन को कहा जाता है होममेकर। तो हमारे यहाँ पे ज्यादातर तो हमारी मम्मीज ही होममेकर होती हैं, बिकॉज शी स्टेज एट होम, शी कुक फूड फॉर ऑल, शी वॉशेज द क्लोथ, शी क्लीन्स द डिशेज, राइट, शी टेक्स केयर ऑफ ऑल ऑफ अस। So our mummies are a homemaker. Arjun's parents are engaged in a full-time job, while Riya's mother is a homemaker. देखिए अर्जुन के parents are engaged in a full-time job, मतलब वो दोनों भी पूरी दिन अपने काम पे रहते हैं, while Riya's mother is a homemaker, मतलब Riya's mother stays at home, she looks after the home and takes care of all the people. All the family members at home. Karan's family used to live in a Chandigarh. Karan ki family used to live, matlab pehle rehte the in a Chandigarh. Chandigarh mein rehte the. But has recently shifted to Delhi. Par ab Karan ki family Delhi mein shift ho gayi hai because of his mother's job transfer. Ab wo kyun Delhi mein aa gaye? Because uski mummy ki job ki transfer ho gayi. He has now joined a new school. तो करण ने भी अभी न्यू स्कूल ज्वाइन किया है। और एल्डर्स मैनेज रेजिंग अ फैमिली, गोइंग टू वर्क, टेकिंग केयर ऑफ द हाउस एंड और नीड्स। देखिए और एल्डर्स मतलब घर में जितने भी बड़े लोग हैं वो मैनेज करते हैं रेजिंग द फैमिली, फैमिली को बढ़ाना, मतलब कितने काम करते हैं देखिए, वो मैनेज करते हैं फैमिली को रेज करना, गोइंग टू वर्क काम पे जाना, टेकिंग केयर ऑफ द हाउस घर की देखभाल करना, एंड और नीड्स और हमारी जो जरूरतें हैं वो भी पूरी करते हैं। तो इतने सारे काम हमारे एल्डर्स करते हैं, तो एल्डर्स यानी और पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, अंकल एंड आंट। इट इज आवर ड्यूटी टू हेल्प देम एंड शेयर वर्क एट होम। अब जब हमारे एल्डर्स हमारे लिए इतने सारे काम करते हैं तो उसके रिटर्न में हमें भी कुछ करना चाहिए, तो इसीलिए इट इज आवर ड्यूटी, ये हमारी ड्यूटी है टू हेल्प देम, हमारे एल्डर्स को हेल्प करो एंड शेयर वर्क एट होम, और घर पे काम में शेयर करो।
अगर हम लोग थोड़ा काम करेंगे तो मम्मी पापा का काम कम हो जाएगा, तो मतलब काम शेयर हो जाएगा। अर्जुन कंप्लीट हिज होमवर्क ऑल बाय हिमसेल्फ व्हेन हिज पेरेंट्स आर एट वर्क। एज वी हैव सीन, अर्जुन पेरेंट्स आर वर्किंग पेरेंट्स। अर्जुन के मम्मी पापा बाहर जाते हैं काम के लिए, तो जब अर्जुन के मम्मी पापा काम पे होते हैं तो अर्जुन अपना होमवर्क खुद कर लेता है। ओके, तो मतलब अर्जुन जब अपना होमवर्क खुद कर लेता है तो जब मम्मी पापा घर पे आते हैं तो उन्हें अर्जुन के होमवर्क की टेंशन नहीं होती। इट मीन्स अर्जुन रिड्यूसेस द वर्क ऑफ हिज पेरेंट्स। रिया हेल्प्स हर पेरेंट्स। In cleaning up the house and organizing the kitchen, रिया उसके पेरेंट्स को हाउस को क्लीन करने के लिए एंड किचन को ऑर्गेनाइज करने के लिए मदद करती है। करण गोज विथ हिज मदर टू गेट फ्रूट्स वेजिटेबल्स एंड ग्रॉसरी। करण अपनी मम्मी के साथ करण जाता है, कहाँ पे जाता है? विथ हिज मदर, उसके मम्मी के साथ जाता है टू गेट फ्रूट्स वेजिटेबल्स एंड ग्रॉसरीज। फ्रूट्स वेजिटेबल्स एंड ग्रोसरीज को बाय करने के लिए करण अपनी मम्मी के साथ जाता है। रिमेम्बर, बींग रिस्पॉन्सिबल हेल्प्स एवरीवन एट होम। याद रखिए, रिस्पॉन्सिबल बनना मतलब घर पे हर किसी को हेल्प करना होता है। फैमिलीज ग्रो एंड चेंज। फैमिलीज बढ़ती भी है एंड बदलती भी है। कैसे? अ फैमिली ट्री इज अ डायग्राम दैट शोज How people in a family are related. Family tree, अब देखिए यहाँ पे एक family tree दिया गया है। Family tree is a diagram. ये diagram ये दिखाती है कि family में people एक दूसरे के साथ कैसे related हैं, कैसे एक दूसरे के साथ उनका रिश्ता होता है। Complete the family tree with the names of your family members. आपके family members के नेम इस tree पे write कीजिए। See here, it is given the box for the name of grandfather. Grandfather के name का box यहाँ पे रखिए। मतलब यहाँ पे आपको write करना है name of your grandfather. Grandfather कौन होते हैं? आपके पापा के पापा। Grandmother, write the name of your grandmother. मतलब ये आपके grandmother, पर कौन से? आपकी मम्मी, आपके पापा की मम्मी। देखिए ये father है, father के grandfather, फादर के फादर यहाँ पे राइट करने हैं, फादर के मदर का नाम यहाँ पे राइट करना है। जो मम्मी के मम्मी पापा होते हैं उन्हें भी तो ग्रैंड फादर एंड ग्रैंड मदर बोला जाता है, तो इसीलिए मम्मी के पापा का नाम यहाँ आप यहाँ पे राइट कीजिए एंड मम्मी के मम्मी का नाम आप यहाँ पे राइट कीजिए। ओके, हियर यू राइट द नेम ऑफ योर फादर एंड राइट द नेम ऑफ योर मदर। ओके, देन मी मतलब अब यहाँ पे आप अपना नेम राइट कीजिए। एंड सिबलिंग, siblings यानी your brothers and sisters, not your cousins, your real brother and real sister. मतलब कौन? तो जो आपके मम्मी पापा को मम्मी पापा ही कहते हो, okay? तो उनको siblings कहा जाता है, तो आप यहाँ पे उनके names write कीजिए। Take a look at your classmates' family trees and compare. और ऐसा ही tree आपका friend भी बनाएगा, आपके classmates भी बनाएंगे, तो उनके family trees को आप check कीजिए। Take a look, आप देखिए एंड कंपेयर कीजिए। ओके, इफ यू लुक एट अ फैमिली ट्री यू विल सी हाउ फैमिलीज ग्रो बिगर विद टाइम। अगर आप फैमिली ट्री को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि विद टाइम, टाइम के साथ साथ फैमिलीज कैसे बढ़ती जाती है। फैमिलीज ग्रो एंड चेंज व्हेन न्यू पीपल बिकम अ पार्ट ऑफ इट। फैमिलीज कब बढ़ती है और कब बदलती है? तो कुछ नए लोग जब फैमिली के पार्ट बन जाते हैं तब फैमिलीज बढ़ती भी है एंड बदलती भी है। सम ओकेजंस लाइक मैरिज एंड अ बर्थ ऑफ चाइल्ड एंड अ बर्थ एंड द बर्थ ऑफ अ चाइल्ड ब्रिंग चेंजेस इन अ फैमिली स्ट्रक्चर। सम ओकेजंस, कुछ ओकेजंस, कुछ घटनाएं, जैसे कि शादी होना या फिर किसी नए बेबी का जन्म होना फैमिली में, तो इससे फैमिली का स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। अर्जुन अंकल आरव गॉट मैरिड लास्ट ईयर एडिंग अ न्यू मेंबर टू द फैमिली। अर्जुन अंकल आरव गॉट मैरिड, अर्जुन के अंकल आरव अंकल है
जिनकी लास्ट ईयर शादी हो गई। तो शादी हो गई मतलब अर्जुन की एक चाची भी आ गई, अर्जुन की एक आंटी भी आ गई। तो आंटी आ गई मतलब फैमिली में एक और मेंबर ऐड हो गया, राइट? सो एडिंग अ न्यू मेंबर टू द फैमिली। अर्जुन नाउ हैज अ न्यू आंट। अब अर्जुन के पास एक नई आंटी है। दिस ईयर अर्जुन पेरेंट्स वे ब्लेस्ड विद अ बेबी गर्ल। दिस ईयर अर्जुन के पेरेंट्स को एक बेबी गर्ल आई है, एक मतलब अर्जुन की एक सिस्टर बन गई है। ओके, अर्जुन की सिस्टर आ गई है। जब अर्जुन की सिस्टर आ गई है इसका मतलब फैमिली में फिर से एक मेंबर ऐड हो गया। दिस एडेड अनादर मेंबर टू देयर फैमिली। अब ये बेबी गर्ल जो आ गई है तो उससे उसके आने से फैमिली में एक और मेंबर ऐड हो गया। ही नाउ हैज अ सिस्टर टू प्ले विथ। अब अर्जुन के पास सिस्टर है प्ले करने के लिए, खेलने के लिए। ही इज वेरी एक्साइटेड टू टीच हर न्यू थिंग। अब अर्जुन तो एल्डर ब्रदर बन गए तो इसीलिए अर्जुन इज वेरी एक्साइटेड टू टीच हिज यंगर सिस्टर न्यू थिंग। उसकी नई उसके सिस्टर को नई नई चीजें सिखाने के लिए अर्जुन बहुत एक्साइटेड है। लिविंग विद सिब्लिंग्स टीचेस अस वैल्यूज लाइक शेयरिंग, केयरिंग एंड टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। लिविंग विद सिब्लिंग्स, सिब्लिंग्स के साथ अगर हम रहते हैं तो इससे हमें शेयरिंग, केयरिंग एंड टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी जैसी वैल्यूज समझ में आती है। शेयरिंग ये मतलब अगर हमारे पास कोई चीज है, इफ वी अगर हमारे पास कोई चॉकलेट है तो उसके दो पार्ट करके आधा हम खाएंगे और आधा हमारे सिस्टर को देंगे या फिर हमारे ब्रदर को देंगे। दिस इज कॉल्ड शेयरिंग। केयरिंग, केयरिंग यानी अगर आपकी सिस्टर छोटी है या फिर आपका ब्रदर छोटा है तो जब आप बाहर जाते हो कहीं खेलने के लिए तो आपको ध्यान रखना चाहिए कहीं आपकी सिस्टर या ब्रदर गिर ना जाए, अगर वो गिर गए तो उन्हें लग जाएगा, तो इसको कहते हैं केयरिंग। और जब आप शेयरिंग एंड केयरिंग कहते हैं तो दैट इज बिकम रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप समझते हो हाउ टू टेक केयर ऑफ योर यंगर ब्रदर और यंगर सिस्टर। दिस इज कॉल्ड टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। सम फैमिलीज ऑल्सो एडॉप्ट चिल्ड्रन एंड टेक केयर ऑफ देम। कुछ फैमिलीज ऐसी होती हैं जो चिल्ड्रन को एडॉप्ट करती है। एडॉप्ट यानी दूसरे मतलब जहां पे ऑर्फिन होता है वहां से बच्चे लेके आती है अपने घर में, ऑर्फनेज से बच्चे अपने घर में लेके आती है। दैट इज कॉल्ड तो उन सॉरी सम फैमिलीज ऑल्सो एडॉप्ट चिल्ड्रन एंड टेक केयर ऑफ देम। तो कुछ फैमिलीज ऑर्फनेज से बच्चे लेके आते हैं, मतलब ऐसे बच्चे कि जिनके कोई मम्मी पापा नहीं होते, तो उन बच्चों को वो एडॉप्ट करते हैं मतलब अपने घर पे लेके आते हैं एंड उनकी केयर करते हैं। सो दिस इज हाउ द लेसन वी स्टडीड अबाउट माई फैमिली। आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट वेरी वेल। बाय, थैंक यू वेरी मच।